पिंकी पेंगुइन की छींक। अरे मेरे बच्चों, एक बार पिंकी पेंगुइन को जोर की छींक आ गई। छींक, अछू। और उसका छोटा सा ऊनी मफलर ओढ़कर बर्फ में कहीं गिर गया। पिंकी घबरा गई, बोली, अरे मेरा मफलर तो कहीं गायब हो गया। तभी वहां आया छोटा सा लोमड़ी बच्चा टिक्कू। बोला, मैं अपनी नाक से सूंघकर मफलर ढूंढ लूंगा। कुछ ही देर में टिक्कू ने मफलर खोज निकाला। पिंकी मुस्कुराई और बोली, छींक तो आई, पर एक नया दोस्त भी मिल गया। सीख क्या है? कभी कभी एक छोटी परेशानी भी हमें प्यारे दोस्त दिला देती है।